हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू शाम खाना खजाना। आज मैं आपके सामने अदरक और गुड़ से एक ऐसी कैंडी बनाने जा रही हूँ जिससे किसी भी तरह की सर्दी, खांसी, जुकाम या कफ की समस्या को ये दूर करेगा। इसके लिए यहाँ पे 50 ग्राम अदरक लिया है मैंने। इसको अच्छे से वॉश कर लिया था, बस इसको इस रंग से छील लेंगे। यहाँ पे छील लिया है मैंने इसको और इसके छोटे छोटे पीसेस कट कर लिए इस रंग से, और इसे ग्राइंडर जार में डाल के हम अच्छे से इसको ग्राइंड कर लेंगे। इस ढंग से हमको इसको एक पेस्ट तैयार कर लेना है। यहाँ पे ग्राइंड कर लिया मैंने। अब कढ़ाई में हम 1 चम्मच घी डालेंगे और इसको गर्म होने देंगे। घी मेरा मेल्ट हो गया। अब इसमें अदरक हम जो मैंने पेस्ट तैयार किया था इसमें डाल देंगे और अच्छे से इसको भून लेंगे। इसका फ्लेम आपको स्लो रखना है, स्लो फ्लेम में अच्छे से इसको भूनना है आपको। 1-2 मिनट लगेगा, ये अच्छे से हमारा भून जाएगा। यहाँ 50 ग्राम मैंने अदरक लिया था तो 200 ग्राम मैंने यहाँ पे गुड़ लिया है। इसको इसमें डाल देंगे और डाल के इसको अच्छे से पका लेंगे। बहुत ज़्यादा आपको नहीं पकाना है, 2-3 मिनट तक आपको इसी ढंग से पकाना है इसको। थोड़ा सा इसमें काला नमक ऐड करेंगे हम, थोड़ा सा इसमें हम काली मिर्च का पाउडर डालेंगे और सबको डाल के 2-3 मिनट तक ऐसे ही पका लेंगे। लगातार हिलाते हुए हम इसको इसी ढंग से पका लेना है। ये अच्छे से मेरा पक के रेडी हो गया है। अब हम कर देंगे गैस को ऑफ। यहाँ पे मैंने एक पॉलिथीन ली है इस रंग से, इस पर हम इस रंग से ही छोटी छोटी इस रंग से कैंडी डालेंगे चम्मच से। सारी कैंडी को हमें इसी रंग से बना लेना है। कैंडी को मैंने इस रंग से बना लिया है। इसको 15 मिनट के लिए सेट होने के लिए हमने रख दिया था। अच्छे से मेरी सेट हो गई है, मैं आपको दिखाती हूँ। एकदम सेट हो गई है ये देखिए। आप सुबह शाम इस कैंडी को ले सकते हैं, बच्चे भी इसको ले सकते हैं। खाने में बहुत टेस्टी लगती है और ये खांसी, जुकाम, कफ की समस्या को भी दूर करेगी। और आज की आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो इसको प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करना।